एक रंगीन और शांत जंगल में जहां ऊंचे ऊंचे पेड़ थे और एक मीठी आवाज वाला झरना बहता था, वहां एक सुंदर और घमंडी चमकीला मोर रहता था। चमकीला मोर को अपने पंखों की सुंदरता पर बहुत गर्व था और वह अक्सर दूसरे जानवरों को चिढ़ाता था। उसी जंगल में एक शरारती लेकिन दयालु छोटू बंदर भी था, जो हमेशा पेड़ों पर उछल कूद करता रहता था। और एक विशालकाय शांत गप्पू हाथी था, जो अपनी समझदारी के लिए प्रसिद्ध था। एक दिन जंगल में एक बड़ा सूखा पड़ा। नदियां और तालाब सूखने लगे। जानवरों को पानी के लिए बहुत मुश्किल हो रही थी। चमकीला मोर को बहुत प्यास लगी थी, लेकिन उसे पानी नहीं मिल रहा था। वह उदास होकर इधर-उधर भटकने लगा। छोटू बंदर ने चमकीला मोर को परेशान देखा। उसे अपनी शरारतों के लिए जाना जाता था, लेकिन दूसरों की मदद करने का भी उसे शौक था। छोटू बंदर ने चमकीला मोर से कहा, चमकीला मोर, तुम इतने सुंदर हो, लेकिन पानी के बिना कैसे रहोगे? मैंने सुना है कि जंगल के पार एक बहुत गहरा कुआं है, जहां थोड़ा पानी बचा है। चमकीला मोर को कुएं तक जाने में डर लग रहा था। तभी गप्पू हाथी अपनी धीमी चाल से वहां पहुंचा। उसने देखा कि सभी जानवर प्यासे हैं। गप्पू हाथी जानता था कि कुएं का पानी ही एकमात्र उम्मीद है। गप्पू हाथी ने कहा, चमकीला मोर, छोटू बंदर, घबराओ मत। मैं तुम्हें कुएं तक ले चलता हूं, लेकिन पानी बहुत कम है। हमें उसे बांटना होगा। चमकीला मोर ने पहले तो सोचा कि वह सबसे ज्यादा पानी पिएगा, क्योंकि वह सबसे सुंदर था। लेकिन गप्पू हाथी ने कहा, इस समय घमंड नहीं, बल्कि दयालुता काम आएगी। गप्पू हाथी उन्हें कुएं तक ले गया। कुएं में बहुत कम पानी था। गप्पू हाथी ने अपनी सूंड से थोड़ा पानी निकाला और पहले छोटू बंदर को दिया, फिर चमकीला मोर को। चमकीला मोर ने देखा कि छोटू बंदर ने भी अपना थोड़ा सा पानी दूसरे छोटे जानवरों को दे दिया, जो ज्यादा प्यासे थे। चमकीला मोर को यह देखकर अपनी गलती का एहसास हुआ। चमकीला मोर ने अपने हिस्से का पानी पिया, लेकिन उसने बाकी बचा हुआ पानी दूसरे छोटे और कमजोर जानवरों के साथ साझा किया। उसने कहा, मुझे माफ कर दो। मैंने हमेशा अपने पंखों और घमंड पर ध्यान दिया, लेकिन आज मुझे समझ आया कि असली सुंदरता और खुशी त्याग और दयालुता में है। उस दिन के बाद चमकीला मोर पहले जैसा घमंडी नहीं रहा। वह छोटू बंदर और गप्पू हाथी का बहुत सम्मान करता था। जंगल में सभी जानवर अब एक दूसरे की मदद करने लगे और मिलजुल कर रहने लगे, यह जानते हुए कि त्याग और दयालुता ही जीवन का सच्चा अर्थ है।